सेना विराट, सामने थे छत्रपति के गिने चुने मावळे। हिरवे महाराज निश्चिंत थे क्योंकि उनके सरसेनापति थे कड़तुरी और सर नौबत प्रतापराव गुर्जर, और प्रतापराव के साथ थे उनके वफादार और निडर 6 अनमोल हीरे। बहलोल खान के दिन भर गए क्योंकि आ रहे थे वो साथ। सह्याद्री The story of Veda Marathi Dor Lisan.